morning. So welcome to my channel. Today I'm again going to share my past video from Ladakh. So जो ये वीडियो है यार, इसमें मैं रिवर राफ्टिंग की अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा. रिवर राफ्टिंग ऑन वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एंड हाईएस्ट पॉइंट. तो देखो यार, लद्दाख से आपको रिवर राफ्टिंग करनी है तो आपको नीमो जाना पड़ेगा. नीमो पड़ता है मे बी 60 to 70 किलोमीटर्स फ्रॉम मेन लद्दाख सिटी. और वहाँ जब आप जाओगे तो आपको मिडिल में 3 पॉइंट मिलेंगे जिनको आप विज़िट कर सकते हो. पहला हॉल ऑफ फेम है जहाँ इंडियन आर्मी की यार बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं. वहाँ गैलरी बनी हुई है, सब कुछ वहाँ देख सकते हो. उसके बाद पत्थर साहिब गुरुद्वारा आएगा, वहाँ भी देख सकते हो. और थर्ड होता है मैग्नेटिक हिल. मैग्नेटिक हिल यार फेमस है. वहाँ क्या है, आप गाड़ी ऑटोमेटिकली खुद ही सरक जाती है, मतलब चढ़ाइए उस पर गाड़ी खुद चढ़ जाएगी. तो उसके थोड़ी सी आगे रिवर राफ्टिंग का पॉइंट स्टार्ट हो जाता है. और जहाँ ये रिवर राफ्टिंग एंड होती है उस पॉइंट को संगम कहते हैं. क्योंकि यहाँ पे देखो यार, 2 नदी आपस में मिलती है. एक है झंस्कार और दूसरी इंडस. दोनों का पानी एकदम अलग है, तो आप देख पाओगे कि दोनों कैसे मिक्स होती है. सो उसके बाद यार, अगर आपको राफ्टिंग करनी है तो आप उस रास्ते पे जाओगे तो आपको एडवेंचर्स वाले पॉइंट दिखेंगे अलग अलग, मतलब बोट्स दिखना चालू हो जाएंगे. आप कहीं भी जाओ, कहीं से भी बुकिंग कराओ. सो यहाँ पे देखो, हमने जहाँ से बुकिंग करवाई थी वहाँ पे 2 ऑप्शन थे. एक था 7 किलोमीटर्स और एक 14. तो देखो यार, 14 किलोमीटर अगर आप करना चाहते हो तो उसके लिए कम से कम 7 से 8 घंटे का टाइम चाहिए. और उसमें थोड़ा और ज़्यादा थ्रिल मिलता है क्योंकि बहुत ऊपर से आती है. वो खुद ही आपको गाड़ी से लेके जाएंगे ऊपर और वहाँ से करवाएंगे. और साथ में और इसके देखो चार्जेस होते हैं 7 किलोमीटर्स के 800 से 1000. और जो 14 वाला था उसके शायद 1500 1600 ऐसे ही कुछ था. और वो बाकी उसके साथ आपको सूट दे देंगे पहनने के लिए, वाटरप्रूफ सूट होता है. और उसके साथ आपको पैडल्स मिलेगी, पैडल्स करने पड़ते हैं आपको. और लाइफ जैकेट भी मिलेगी. और इंस्ट्रक्टर होता है साथ में जो आपको पहले बता देता है कि कैसे कहाँ पे क्या क्या करना है. तो यार वो फॉलो करना ज़रूरी है. और साथ में अपने एक कायाक पे एक और अपने साथ बंदा चलता है. अगर आप पानी में गिर जाते हो तो वो आपको बचाने के लिए. और मेन बात ये है कि सर्टिफिकेट भी साइन करा जाता है, डेथ सर्टिफिकेट, क्योंकि उनकी तरफ से अगर कुछ भी गड़बड़ है तो वो ज़िम्मेदार है नहीं. तो गाइज़, अब मैं आगे यार वीडियो शेयर कर रहा हूँ, देखना. बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था यार. मैं तो उस पर स्विमिंग करने की भी ट्राई करी थी, लेकिन यार मुझसे तो वहाँ पे स्विमिंग की नहीं गई. फिर उन्होंने मुझे रेस्क्यू किया. तो अब आगे वीडियो देखना. बाकी चलो बाय, और मिलते हैं मेरी नेक्स्ट व्लॉग में. बाय गाइज़.